शेरू ठंड के मौसम में रात को अकेले आग सेक रहा था। तभी अचानक उसे किसी चीज की आवाज आती है। शेरू आवाज की दिशा में चेक करने के लिए जाने लगता है। शेरू वहाँ पहुंचकर ढूंढता है पर कुछ नहीं मिलता। तभी उसे एक लकड़ी पड़ी दिखाई देती है। शेरू सोचता है चलो अच्छा है, जलाने के काम आएगा, और अपने कंधे पर उठाकर ले जाने लगता है। घर पहुँचकर लकड़ी नीचे रखकर घर में जाता है। घर में से लकड़ी काटने के लिए कुल्हाड़ी उठाता है, फिर कुल्हाड़ी से लकड़ी को काटने के लिए मारता है। पर तभी अचानक लकड़ी के पैर रुक जाते हैं और लकड़ी भाग जाती है।